दोस्तों आज का वीडियो सिनारेस्ट ड्रॉप के बारे में है। सिनारेस्ट ड्रॉप सर्दी बुखार की दवा है। न्यू बेबी बॉर्न से लेकर 2 साल तक के बच्चों में इस्तेमाल किया जाता है। अगर बच्चे को आंख से पानी, नाक से पानी, बच्चा छींक रहा है, आंखों को मल रहा है और साथ में बुखार भी है तो आप सिनारेस्ट ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं, बच्चे के वेट के अनुसार, डॉक्टर की सलाह के अनुसार। अगर सिनारेस्ट ड्रॉप की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।